Hi guys, so this is the update on Luna, but before that, ta-da! Oopsie. Okay, so this is Jimmy, Luna's new friend. इसको हम लूना के नेक्स्ट डे ले आए थे, ठीक है। ये मतलब ही इज़ अ नाइस कैट एंड नथिंग एल्स। हम उसको लेकर आए क्योंकि हम चाहते थे कि लूना ठीक हो जल्दी, और काफ़ी हद तक उसके चक्कर में लूना ठीक हुई भी है। सो हियर वी हैव लूना। लूना से हाय। वेल आई डोंट नो आप लोगों को ज़्यादा चेंज दिख रहा है कि नहीं, बट जब हम लूना को लेकर आए थे तो वो काफ़ी ज़्यादा बोनी थी। मतलब उसमें बिल्कुल कुछ नहीं था। अभी वो फिर भी उसने वेट गेन किया है, और बस उसकी जो सर्दी है वो ठीक नहीं हो पा रही है, जिसका हमें देखना पड़ेगा। हम उसको ज़्यादा मेडिसिन भी नहीं दे सकते बिकॉज़ वो अभी प्रेग्नेंट है, तो हम उस पर ज़्यादा कुछ कर नहीं पा रहे हैं। बट फिर भी हमने बहुत हद तक कोशिश की है, एंड एज यू कैन सी उसने खाना खाना भी शुरू कर दिया है। और मतलब वो खेलती भी है, बट अभी, और उसकी जो आइज़ हैं जो बहुत ज़्यादा रनी आइज़ थी, वो भी काफ़ी हद तक ठीक हो चुकी हैं। बस जो मेन कंसर्न है हमारा वो यही है कि उसकी सर्दी कैसे ठीक हो। आई नो आप लोगों से ज़्यादा मुझे इस अपडेट का इंतज़ार था। आई वॉज़ एक्सपेक्टिंग कि मैं नेक्स्ट अपडेट तब निकालूंगी जब लूना एकदम परफेक्ट फाइन हो जाएगी, बट देन आई थॉट कि नहीं, वीकली अपडेट्स बेटर हैं। सो हेयर इज़ द वीकली अपडेट ऑन लूना। प्रे फॉर हर गाइज, एंड वी रियली होप कि हम उसको ठीक कर पाएंगे। लेट्स सी व्हाट हैपेंस। ओ बाय द वे, दिस इज़ देयर रूम। ये उनका बेड है। ये जिमी अपने साथ अपना घर लेकर आए थे। लूना यहाँ सोती है, एंड दैट इज़ हर केज, जिसमें वो वंस इन अ वाइल कभी कभार चली जाती हैं। आप एक बार फिर से देख सकते हैं, दैट्स हर केज, अगर दिख रहा हो तो। सॉरी, मेरा बैक कैमरा थोड़ा ख़राब है, इसलिए मैं फ्रंट से शूट करती हूँ। सो हियर इज़ लूना एंड हियर इज़ जिमी। जिमी, हियर इज़ जिमी। विश हर लक गाइस, बाय।